हाय फ्रेंड्स, टाई बाबा चैनल में आपका स्वागत है। तो आज मैं यहाँ पर रिव्यू करने वाला हूँ एक अमेजिंग टॉय का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है एक सुपर ट्रक। आपने कार्स मूवी तो देखी ही होगी, डिज्नी कार्स मूवी, उसके अंदर ये ट्रक का कैरेक्टर है। आप यहाँ पर देख सकते हैं सेम टू सेम वैसे ही है फ्रेंड्स। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और इसे चलाकर देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो बॉक्स को रखते हैं बाजू में। तो पहले देख लेते हैं इसके साथ हमको क्या क्या मिला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसके साथ हमें यहाँ फर्स्ट तो एक रिमोट कंट्रोलर मिला है। ये देखिए नॉर्मल सा रिमोट कंट्रोलर है, क्वालिटी नॉर्मल ही लग रही है फ्रेंड्स। इसके अंदर कितने सेल्स आएंगे देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर 2 सेल्स आएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, और इसके साथ हमें यहाँ पर कुछ भी नहीं मिला है, सिर्फ इसके अंदर ट्रक ही है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितनी बढ़िया लग रही है ये, वाह अमेजिंग दिख रही है फ्रेंड्स। ये देखिए इसे अटैचिंग है यहाँ से। एक बार मैं इसे निकाल लेता हूँ। ये देखिए अलग होता है ये कंटेनर इसका। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आ गई मेन इंजन इसका, देख सकते हैं आप। थोड़ा सा भारी लग रहा है फ्रेंड्स ट्रक। ये देखिए वाह अमेजिंग है फ्रेंड्स। इसकी बिल्ड क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसको ऑन ऑफ का बटन दिया गया है। ये देखिए, और यहाँ से हम इसका लेफ़्ट कितना होना चाहिए, राइट कितना होना चाहिए, यहाँ से हम कंट्रोल कर सकते हैं। और यहाँ पे हम बैटरीज डाल सकते हैं। आप इसके अंदर रिचार्जेबल बैटरीज भी डाल सकते हैं और नॉर्मल सेल्स भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए 4 सेल्स आएंगे इसके अंदर डबल ए के। इसके साथ हमें कोई बैटरी नहीं दी गई है, ना रिमोट में ना, या इसके साथ इसे हम लोगों को ही मैनुअल डालना पड़ेगा फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स इसके अंदर एक बार सेल्स डाल लेते हैं और इसे चलाकर देख लेते हैं।
है फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, उसी के साथ बेल आइकन दबाना मत भूलिए। तो